उत्तर प्रदेश में योगी सरकार का बड़ा एक्शन। प्रतापगढ़ में अखिलेश यादव के करीबी और राजा भैया के खिलाफ चुनाव लड़ चुके नेता गुलशन यादव पर शिकंजा कस गया है। एडीजी प्रयागराज पहले ही 1 लाख का इनाम घोषित कर चुके हैं। जिले भर में लगे पोस्टरों से गुलशन यादव बेनकाब। प्रशासन ने साफ कहा, उत्तर प्रदेश में रहना है तो कानून के दायरे में रहना होगा, वरना सीधे मिट्टी में मिला दिए जाओगे। योगी सरकार का साफ संदेश, गुंडा राज नहीं, सिर्फ कानून का राज चलेगा। बुलडोजर बाबा के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।